यह है रॉयल एनफील्ड हिमालयन का क्रैश गार्ड विद स्लाइडर और ये जाना इंटरनेशनल से ली गई है और इसकी प्राइस ऑलमोस्ट ₹4000 है। पैकेज के अंदर मिलता है 2 क्रैश गार्ड, 2 कनेक्टिंग रड्स, 2 स्लाइडर्स और कुछ स्क्रूज एंड वॉशर्स। इंस्टॉलेशन प्रोसेस काफ़ी इजी है। पुराने क्रैश गार्ड को निकालने के बाद नए क्रैश गार्ड को लगाने के लिए जो 2 कनेक्टिंग रड्स है उनको 2 स्लॉट्स पे इंसर्ट करना होगा। वो दोनों स्लॉट में से एक स्लॉट जो है वो इंजन के आगे है और दूसरा जो है वो इंजन के जस्ट पीछे है। कनेक्टिंग रड को लगाने के बाद क्रैश गार्ड को स्क्रू और वॉशर्स के हेल्प से कनेक्टिंग रड के साथ स्क्रू कर देना है। और फाइनली स्लाइडर्स को उनके जगह पे लगा के दिए हुए स्क्रूज के साथ फिट कर देना है। इस प्रोडक्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।